तकरीबन 80% कवर अप हो गया है। चलिए। वीडियो लगाना है। आज ये पहला कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट लेने से पहले आपकी बॉडी की जो शिकायत थी, आप बता रहे कि 80% तक कम है बोल के। जी जी। किस मायने में कम है? जैसे कि स्टिफनेस ज़्यादा था, पेन ज़्यादा था, यानी तो एक्टिविटी में प्रॉब्लम था, क्या चीज़ थी आपको ट्रीटमेंट से पहले? ट्रीटमेंट से पहले जो है ना बॉडी एक जो है ना वज़न थी, मतलब कहीं भी मूवमेंट करने के लिए लायक नहीं थी। अभी जो है करने के बाद में जो है ना बॉडी पूरी हल्की हो गई, जो है ना उससे जो है पेन रिलीफ हो गया है। यहाँ पे आने से पहले हो सकता आप हैदराबाद में भी सर्च किए होंगे कैरोप्रैक्टिक को, जो भी है, बट हैदराबाद में रख के यहाँ पे आने की वजह समझ सकता हूँ मैं। ज़रूर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अफास है। मैं हैदराबाद से बिलोंग करता हूँ, क्योंकि मैं काफ़ी सारे रिसर्च किया था जो कैरोप्रैक्टिक पे, क्योंकि मैं तकरीबन 6-7 साल से बैक पेन का शिद्दत से थी। काफ़ी तकलीफ़ थी मेरे को झुकने उठने बैठने में और अपना डेली रूटीन काम करने में, क्योंकि मैं एक सेल्स एंड मार्केटिंग करता हूँ, तो मेरा काम जो है घूमने फिरने में ज़्यादा रहता है। तो उस वजह से मुझे इतना बैक पेन था कि मैं अपने आप को खो चुका था। फिर बाद में थोड़े बहुत हमारे अब्दुल हकीम साहब से फिर मैं रुजू हुआ, फिर उनसे बातचीत की, तो उनकी एडवाइजेस लिया और उनका एक सेशन भी मैंने अटेंड किया। वो इतना बेहतरीन था कि मैं अपने आप को फिर से एक नई ज़िंदगी ले रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि जितने भी भाई लोग हैं जो पेन से गुज़र रहे हैं, क्योंकि आज के दौर में तो हर एक को पेन है, चाहे बैक पेन हो या घुटनों का पेन हो या कुछ और भी पेन हो। मैं ये कहता हूँ कि हर साल एक आध मरतबा तो भी क्या है, कैरोप्रैक्टिक एक अलाइनमेंट हो गया तो आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि अपन की सबसे अच्छी दोस्त जो है अपन की बॉडी है। ये अगर बॉडी को अगर अपन सही तरह से देखेंगे, जैसे एक गाड़ी चला रहे हैं आप, गाड़ी के ईयरली या मंथली या 6 मंथ से आप सर्विसिंग कराते हैं, उसी टाइप में अपन की बॉडी को भी एक अलाइनमेंट की ज़रूरत होती है। तो उस अलाइनमेंट आप करेंगे तो आप अपने आप को एक नई ज़िंदगी जी पाएंगे, एक नए जोश से, एक नए सिरे से कह सकते हैं। क्योंकि मैं कई सारे जो एलोपैथी डॉक्टर से, जब भी आप डॉक्टर के पास जाएंगे आप वो बोलेंगे कि सर्जरी कराओ। तो सर्जरी के अलावा दूसरा कुछ ऑप्शन है अगर आप सोचेंगे तो मैं कहूँगा कि मैं बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर अब्दुल हकीम साहब का, कि एक मैं कह सकता हूँ कि एक नई ज़िंदगी जी सकते हैं आप। तो मेरी सबसे गुजारिश है कि कम से कम एक आध साल में एक मरतबा आप अपनी बॉडी का ख्याल करिए और अलाइनमेंट कराइए। मैं उतनी दूर से यहाँ तक आने की वजह यह है कि अब्दुल हकीम साहब एकदम काफ़ी नरम दिल है और पेशेंट को एक अपने भाई की तरफ से, अपने बेटे के जैसा देखते हैं और उनकी प्रॉब्लम क्या है देख के उसको क्यूर करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। मेहरबानी फौज भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरा जितना इंट्रोडक्टरी पार्ट था, जितना भी एक्सप्लेनेशन मैं खुद देना था क्लाइंट्स को, मेरा सारा एक्सप्लेनेशन अल्हम्दुलिल्लाह आपने दिया है क्लाइंट्स को। सो गाइस, यूजुअली होता क्या है, गौस भाई जैसे बता रहे थे कि
पहले सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ अगर कोई अटेंड करने की है बोले तो पहली चीज़ हमारी बॉडी है। जब तक हम अपने बॉडी को अटेंड नहीं करेंगे तब तक हम दूसरा काम नहीं ज्वाइन करेंगे। अपने आप का माइंडसेट ऐसा बना लीजिए। फॉर एग्जांपल आप अपनी गाड़ी जब भी बाहर निकालते हैं तो उसका तेल पानी चेक करके ही बाहर निकालते हैं। ऐसे ही अपने आप को अर्ली मॉर्निंग कभी भी जब भी आपको वक्त मिले तब कुछ भी एक्टिविटी हो, इट मे बी स्पोर्टिंग एक्टिविटी, मे बी जॉगिंग, रनिंग, जिम जाना है, स्विमिंग करना है, कुछ ना कुछ हरकत करते रहो और बरकत लेके घर से बाहर निकलो। इसी में आपका फायदा होगा। तो सक्सेस का मेन राज यही है कि पहले आप अपने बॉडी को देखो, उसके बाद आपका इंटेलिजेंस जो है, थिंकिंग कैपेबिलिटी है, उसके ऊपर आप काम करना है। थर्ड चीज़ इमोशंस के ऊपर काम करना है। एक है आपका बॉडी, दूसरा है इंटेलिजेंस, तीसरा है इमोशन। ये तीन पैर सही रहे तो तभी जाके आपका सक्सेस रेट ज़्यादा रहेगा। बॉडी के ऊपर काम करना है, इंटेलिजेंस के ऊपर काम करना है, इमोशंस के ऊपर। व्हाट इज इमोशन? इमोशन इज नथिंग बट एनर्जी, मोशन ऑफ द एनर्जी, ई एंड मोशन, मोशन ऑफ द एनर्जी। तो आप अच्छे दिल से, आप सही तरह से आप अपने बॉडी के ऊपर काम करेंगे वो तो नॉट ओनली फॉर योर मसल्स, नॉट ओनली फॉर योर जॉइंट्स, नॉट ओनली फॉर योर हार्ट्स, it has got very big impact even upon your mental capabilities। जो भी आपका थिंकिंग कैपेबिलिटी है, जो भी आपका जितना भी रिलेटेड टू ब्रेन जो भी कैपेबिलिटीज़ है सभी एनहेंस हो जाते हैं। अच्छे जो हार्मोन्स रिलीज होते हैं, ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज होता है इससे, डेली वर्कआउट वगैरह करने की वजह से ये सब किया कीजिए। और हाँ, सरकार दो आलम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है, हदीस मुबारका है कि सबसे बदतरीन बर्तन जो है ना पेट है। तो आप जब भी खाना खाने की जब भी सोचते हो तो पेट में कम से कम खाना लेने की ज़रूरत है, खाना खाने की ज़रूरत है। यहाँ पे ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ चंद लुक़्मों की ज़रूरत है। अगर आप खाना ही चाहते हैं तो पेट के 3 हिस्से बना के खाया कीजिए। ओके, एक आप खाने के ऊपर ध्यान देना है, एक अपने बॉडी के ऊपर ध्यान देना है और हमेशा सोच पॉजिटिव रख के आगे बढ़िए, इंशाल्लाह काफ़ी फायदा होगा। रिलेटेड टू योर बॉडी पेन, बैक पेन है, नेक पेन है, जॉइंट पेन है, कुछ भी है, आप इसको प्लीज़ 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 इग्नोर मत कीजिए। आप जहाँ जहाँ पे भी हो, जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही हो, सबसे तहे दिल से एक ही गुजारिश है कि जहाँ पे जो भी एक्सपर्ट मिलते हैं उनसे मिलके सलाह मशवरा करके अपने बॉडी को फिट एंड फाइन रखिए। थैंक यू सो मच फॉर योर कोऑपरेशन एंड हैव अ वंडरफुल डे।